पता चल रहेगा ना कि आज मैं कौन सा वीडियो करने वाली हूँ। मैं आज अनबॉक्सिंग का वीडियो करने वाली हूँ हाउस का। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये एक डॉल हाउस है, तो मैं आपको फटाफट से दिखा देती हूँ कि इसके अंदर क्या क्या है। ये देखो, इसके अंदर ही सब कुछ सामान दिया है। ये देखो, ये डॉल हाउस और ये स्टिकर्स है। दिखाई देती ओहो, इसको कैची चाहिए। इसके अंदर टोटल 50 पीसेस है। मम्मा ये ओपन कैसे होता है? हाँ, ये रहा पाते। वाह, ये रहे स्टिकर्स बहुत सारे लगाने के लिए। और अभी डॉल्स को निकालें। और यहाँ पर डॉल्स भी है। तो अब मैंने सब स्टिकर्स फर्नीचर को लगा के ले लिए। तो चलो अब मैं सब फर्नीचर घर में लगा के ले लेती हूँ। अब हम जाते अपने घर के अंदर। तो ये हमारा पार्किंग एरिया। तो अब हम सीधा चलते हैं टेरेस की ओर। हम इसे बालकनी भी बोल सकते हैं क्योंकि ये मास्टर बेडरूम को अटैच है। और ये है हमारा मास्टर बेडरूम। ये है एक फैमिली रूम जहाँ हम टीवी देख सकते हैं, पियानो बजा सकते हैं। अब हम चलते हैं नीचे लिविंग रूम में। अब हम चलते हैं किचन में।